ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا ذرا محبت نال بابا زب الاندر دفاع پڑو صلاة والسلام عليك يا اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد لا محدود درود پاک صاحب الاولیاء امام الانبیاء حبیب کبریا شافع روز جزا جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ عالیہ دے اندر درود و سلام دا نظرانہ پیش کرنے تو بعد نہایت واجب الاحترام صدر محفل رونق محفل پیر طریقت رہبر شریعت جناب قاری قرآن حضرت علامہ مولانا فقیر غلام باؤ دامت برکات ملالیہ تشریف فرمان اور ثنا خان مصطفیٰ جناب بھائی ناصر سلطانی صاحب بھائی خرم شہزاد صاحب اور عاشق رسول الحاج حاجی عاشق حسین صاحب سلطانی دامت برکات ملالیہ اج دی پکیزہ اور بابرکت محفل پاک بھائی محمد اشرف دے گھر دے اندر انعقاد پذیر ہے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس نوجوان دے ہر نیک ارادہ نو پورا فرمائے حضور دے ذکر دے صدقہ اللہ رب العزت تھوڑا میرا بیٹھنا اللہ رب العزت اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرمائے کیونکہ انتہائی قلیل وقت ہے تو انشاءاللہ تعالی مختصر جو وقت اندر ہی ایک دو باتاں عرض کر کے اجازت چاہوں گا انشاءاللہ تعالی کیونکہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہر ثنا خان نے اپنے اپنے وقت اندر بڑی سونی نوکری پیش کی تھی اللہ پاک انہاں دا پڑھنا قبول فرمائے بس میں بھی حاضری لوان واسطے حاضر ہوں انشاءاللہ تعالی تے بالکل ہی قلیل وقت واسطے کیونکہ اثر دی نماز دا وقت بھی بالکل نزدیک ہے سوا تین تو تقریباً ٹائم ہوتے ہو چلا 20 منٹ تے اذان میں اثر والی ہونا لیے تے انشاءاللہ تعالی تھوڑا جو مختصر جو وقت واسطے حاضری ذرا آواز بلند درود پاک پڑھو الصلاۃ والسلام خالق کائنات میں قرآن مجید دے اندر ارشاد فرمایا قل بفضل اللہ اے محبوب تسی اعلان کر چھڑ ذرا اچا کے سبحان اللہ فرمایا اے محبوب تسی اعلان کر دیو اور اعلان کرن والا مصطفیٰ سلطانی صاحب اعلان کرن والا مصطفیٰ کران والا خدا ہے اعلان کرن والا مصطفیٰ کران والا خدا ہے نہ مصطفیٰ جھوٹا ہو سکتا ہے نہ خدا جھوٹا ہو سکتا ہے
यानी ना खुदा झूठा हो सकता है ना मुस्तफा झूठा हो सकता है, क्योंकि अल्लाह फरमांदा है मेरी मर्जी तो इलावा तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी बोले ही नहीं, मेरी मर्जी तो बगैर के सरकार ने कभी अपने लब मुबारक खोले नहीं, मेरी ख्वाहिश के मुताबिक जदन हुई थाडा तो मेरा नबी बोले है अल्लाह की मर्जी से शामिल हाल होके बोले है। माशाल्लाह ते जरा सुनना आ जाए हमाऊं क्या दे बेच मौलवी साहब चढ़ जान स्पीकर ते दे आखे नजरात एक जरूरी ऐलान सुन लो ते सारे दे काम कार छुट जाने ने इंशाल्लाह खैर होवे बेटा मां मौलवी स्पीकर ते चढ़े है हां जी इंशाल्लाह खैर दी खबर सुनावे पता लगा आज जे इमाम मस्जिद कारी आशिक साहब करे ऐलान ते काम कार छुट जांदे ने कान मस्जिद दे स्पीकर वल हो जांदे ने हैं फरमाया जदों मुस्तफा ने ऐलान किया अज कोई सुने चौधरी कोई सुने नंबरदार है कोई कमी कोई गरीब कोई अमीर मौलवी का ऐलान सुन दे तो जदों सरकार ने ऐलान किया ना उदों सिद्दीक अकबर वर्गे ने ऐलान सुनिया है सैयदना सिद्दीक अकबर ने ऐलान सुनिया हजरत उमर फरूक ने ऐलान सुनिया ते फिर ऐलान भी सुन रहे ने ते वदुआ दे चेहरे दी ज़ियारत भी कर रहे ने ठीक है जी इंशाल्लाह कोशिश करूंगा जरूर मैं जरूर कोशिश कर सकूं वादा नहीं तो कोशिश जरूर जे अगर मैं उस रुख अल्ले चला गया तो जरूर नहीं तो फिर पंजी तरीक में सुन लगे जरा उच्चा को सुभान क्योंकि हकीकतन गल है भाई अशरफ जिवें मैं बैठा वो मेरा रब जानता मैं बड़ा औखा बैठा और जो मैं अर्ज कर रहा वो मैं पता कि मैं किवें कर रहा लेकिन बहरहाल ये थोड़ी मुहब्बत है कि मैं हाजिर हूँ फरमाया के ऐलान किया मुस्तफा ने करवाया खुदा ने कुल बिफदलिल्लाह ऐ महबूब ऐलान कर दियो जदों थोड़े ते अल्लाह का फजल हो जाए हुण ओह बोले जिस ते अल्लाह का फजल होया होवे जदों थोड़े ते अल्लाह का फजल हो जाए ते या अल्लाह फिर की करिए फरमाया जदों अल्लाह की रहमत हो जाए जदों फजल हो जाए फिर रहमत हो जाए ते फिर की करना चाहिए फरमाया फरमाया वाबी रहमती ही फाबी जाली का फल यफराहू जदो अल्लाह दा फजल भी होवे अल्लाह दी रहमत भी होवे उदो खुशी कर नहीं करो हैं उदो कारी साहब खुशी कर नहीं करो हैं पता लगा जदो अल्लाह दा फजल होवे अल्लाह दी रहमत होवे उदो खुशी करन दा हुक्म खुदा पे देंदा है ऐलान मुस्तफा पे करदा है इस दिन एक बंदे तो इलावा सारे खुश सन जिंदा ना शैतान है इस तो इलावा सारे ने खुशी की थी ते जेड़ा शैतान दा पिट्ठू शैतान दा चेला उन्हें भी हत्था ते हथ रख के बह गए सोची पै गए पता नहीं इन्हें सुनिया हो की गया मैं कुरान दा हवाला पेश करन लगा अज ऐ झंडियां लगियां ने ऐ बत्तियां लगियां ने महफिल मिलाद हुई है ते सानू आखन गए मौलवी सुननी हो तो थोड़ा दिमाग तो नहीं खराब की होया जी आ झंडियां मर्चा लाइया हैं ते ऐसा लाइया तेनू की ए मर्चा लाइया ने ते असी लाइया ने तेनू मर्चा क्यों पिया लगदी हैं इना मर्चा दी तेनू केड़ी मरज लग गई कि आ मर्चा लगियां ने खर्चा साडा पता है तू की कहणगे ए जी किसे बेवा नू दे छड़ दे ਹਾਂ ਇਹ ਕਿਸੇ ਬੇਵਾ ਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡ ਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਛੱਡੀਆ ਤੇ ਖਰਚਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਬੇਵਾ ਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੱਤੀਆਂ ਤੇ ਖਰਚਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਬੇਵਾ ਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਬੇਵਾ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਹੁਣ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਜੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਤੇ ਕਰੀਏ ਖਰਚਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਵਾ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਬੇਵਾ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਬੇਵਾ ਨੂੰ ਦੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਆਖੋ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੀਆਂ ਖੱਲਾਂ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਬੇਵਾ ਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੀਆਂ ਖੱਲਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਅੜਪ ਹੈ
सदके फितरा ने जकाता सारिया रख तो जो सरकार बत्तियां लग जाते तेन मर्चा लग जाए उधर बेवा याद आ जाती है। तो सरकार का फरमान है हर बंदे नूं चार शादियां करन दा हुक्म है, है? चार शादियां करन दा हुक्म है। मेरे नाल वड्डे बैठे ने, मैं ते आना हुन्ना चलो जे थानू बहुती तुहाडे कोल बेवा ने ते फिर साडे नाल निकाह कर छड्डो, बेवा ही सानू दे छड्डो, रोला छटो परा हर जगह ते बेवा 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 बेवा। सरकार दी बत्तियां दी वारी बेवा, झंडियां दी वारी बेवा, जलूस दी मेरी बेवा, लंगर दी मेरी बेवा, ओ इन्नियां ही बेवा ने, खल्लां दी मेरी बेवा याद नहीं, कणक दी मेरी बेवा याद नहीं। जे सरकार की आमद पर हवा का नारा लगाना हो तो तुझे बेवा याद आ जाती है, तुझे फिर गरीब याद आ जाते हैं। ये अगर दे नहीं है गरीब को तो दो गरीब को, दो कुर्बानी के वक्त दो फितराना और सदका याद याद कर। तू बेवा नु अगे पीछे जदों खुशी करन दा हुक्म है खुशी कर, जदों खुशी करन दा हुक्म है उदो कर खुशी। एक खुशी मैं अपने कोलों पे कहना, ये अल्लाह दा कुरान फरमा रहा है, जरा उच्चा को सुभान अल्लाह। قال کے کائنات میں قران اندر ارشاد فرمایا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون। اللہ اکبر فرمایا او تو خوشی کر لئی کرو جب اللہ کی رحمت ہو جائے اللہ کا فضل ہو جائے उदो खुशी कर ली करो, उदो खुशी कर ली करो। अगे की फरमाया पल अफरा हो हुआ खैरो पल अफरा हो हुआ खैरो फरमाया खुशी भी करो नाले खर्च भी करो। ए कुरान चकलो, पहले खुशी करो फिर खर्च करो। कदों जो अल्लाह का फजल हो जाए, हुण जरा तुसी बैठे हो मुहम्मद तू वड्डा फजल कोई नहीं, सरकार तू वड्डा फजल कोई नहीं, मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तू वड्डी रहमत कोई नहीं। तुसी आखो के मौलवी कोई हवाला दे जा, मैं कुरान पढ़न लगा वा मैं अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। बहरहाल इतना ख्याल रखो कि हुण असी भी मुक चुके हां। चक सुभान अल्लाह। आ फरमाया कुल बिफदलिल्लाह व मा रहमत बना के चले, पता लगा तेरा ते मेरा नबी रहमत बन के आए, कोई एक वास्ते नहीं दुआ वास्ते नहीं दुआ जहाला वास्ते रहमत बन। फिर वह खुशी कर ले जिंदे ते रहमत है, जेड़ा रहमत समझदा है वह खुशी कर ले, ते जेड़ा यार नू रहमत नहीं मानदा ते फिर अंदर वड़ जाए, लगदियां मरचा तो उन्हें लगन पई है, चुभदियां ते चुभन पई है। सरकार दा जशन ते रुक सकदा ही नहीं, हजूर दा मिलाद ते रुक सकदा नहीं, ना किसी ने रोकया ते ना ही रुक सकदा, क्योंकि क्योंकि अल्लाह फरमा रहा महबूबा तेरा जिक्र करन वाला भी मैं, इन बुलंद करन वाला भी मैं, तेनू भेजन वाला भी मैं। जनाब पीर बाऊ साहब जरा तवज्जो करना, मैं अर्ज कर रहा ए नबी कौन जिन नबिया ने भी मंगिया। बात शुरू
औलाद तेरी होवेगी, औलाद तेरी होवेगी, पर मैं गल्लां गाया अपनी मर्जी नाल। जनाब इब्राहिम अली सलाम ने भी दुआ की थी, या अल्लाह अता कर दे रब्बना। पता लगा नबी भी दुआ करते जा रहे ने, या अल्लाह नबी सानू अता कर दे। अल्लाह फरमाया ना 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 ना, मर्जी मेरी शामिल। पता लगा सारे मंगते रहे, अल्लाह किसे नू अता नहीं कीता। सुल्तान निसार पर बख्ता वाले नाज करो, तुसी नबी मंगिया भी नहीं, अल्लाह अता भी कर सके। सारिया ने मंगिया, अल्लाह ने किसे नू अता नहीं कीता, ते तू ते मैं मंगिया भी कोई नहीं। तू ते मैं कुछ बंदे वेच उदास बैठे, जेडे उदास चे रहे उन्होंने छुट्टी है पाजी, भावें लंगर के टाइम फिर आ जाइए। जिक्र च मैनू उदास तो ना करो, मैं तो अगे काफी जतन कट के बैठा। हाँ सर, सुभान अल्लाह, मन्ने बैठे। आप वजह अंदर आ गए, मेरी सरकार दी आमद का साथ। जो खुशी का हुक्म मिलिया, अल्लाह अकबर, सारिया ने मंगिया पर किसे नू अता नहीं होया। सुल्तान साहब, पहले सुल्तान बाहू का नक्शा पेश करना चाहना, फिर शेर पढ़ांगा। ए सारिया ने मंगया पर अता नहीं होया, पर जदों बच्चिया ने हाथ चुके, या अल्लाह उन सारिया इज्जत सलामत नहीं रह गईया, या अल्लाह उन सानू जिंदा रहन कोई नहीं दे रहा, या अल्लाह उन आखरी मसीहा भेज दे, साडे सिर दी चादर जेड़ा साडी चादर दा मुहाबत सोनिया कल दे, जेड़ा रोंदियां नू चुप करार वाले, गरीबां नू सीधे लाड़ वाले। अल्लाह हो अकबर, मेरे पीर कामल आरफा दा सुल्तान, आपने कलम चुकिया, मेरी सरकार फरमा मेरे चढ़ में चन्ना तू कर तेरा जिक्र कर मुसाफिर आया, कोई आया आया कख जुआ सुभान अल्लाह, नारा तकबीर, हाथ बुलंद करके नारा तकबीर। अलामा साहब थोड़ा होर की सुनाना, नारा तकबीर, नारा रिसाल, नारा तहकीक, नारा हैदरी, नारा गौसिया,
नारा गौसिया जश्न ईद मिलाद उन नबी उलमाए हक अहले सुन्नत माशाल्लाह सलामत रहिए अलामा साहब माशाल्लाह जी माशाल्लाह जदो सारे ने हाथ चुके ना के या अल्लाह उन्हें ता कर दे ते अल्लाह ने फरमाया इब्राहिम जी फरमाया फिर मैं ही तेरा इंतखाब कर दा जान ते मुस्तफा दी मां ते बाप दा अकद नहीं करा के आ जा सुभान अल्लाह हाँ जबान खत्म हो गया चलो साढ़े कन्ना तक जितने आवाज पहुंची ओदन ही हकदार बन बस बिल्कुल फर्ज ना हो गया अर्ज कर रहे जा के जनाब इब्राहिम अलैहि सलाम नबी दे नाने दे नाम हजरत बाब रजी अल्लाह तआला उलमा तशरीफ फरमान है कि नबी दे नाना जान सानू थोड़ा जा माली हालत नाल कमजोर अल्लाह ने बेटी अता की ते ना सी आमना ना सी आमना जरा तवज्जो होवे तो फिर मिलाद दी समझ लगेगी फरमाया कि ना सी आमना एक दिन मैं ना सोन लगा तो दिल च ख्याल है या अल्लाह बेटी भी अता की ते जवान भी हो गई है बेटी हुण शादी दे काबिल भी हो गई तो या अल्लाह माल मेरे कोल कोई नहीं जर मेरे कोल कोई नहीं गरीब जिहा हां अंदर सोचदा सोचदा फिर बाप होवे तो बाप नूं फिर सोच आ ही जांदी बाप हो तो बाप नु सोच आ ही जाती है सोचते सोचते ना अख लग सोचद सोचद अख लगी तो किसी की अख लगती तो लग ही जाती है इन साइलेंट ला छोड़ हो गया अल्लाह अकबर फरमाया किसी की अख तो लग ही जाती है कारी साहब तो कोई समझा तो नसीब जाग जाते अंदर की अख जाग जाती है हजरत वाह फरमाते ने मैं सुता सुत्या सुत्या ने मेरी अख लग गई मेरी अख लगी तो ख्वाब अंदर ना जनाब इब्राहिम अली सलाम की जियारत हो गई इब्राहिम अली सलाम की हो जियारत हुई तो मैनू आके जगा के फरमान लगे उठ वाह तू की कहना के तेरे को माल कोई नहीं तेरे को जर कोई नहीं जा असी माल नहीं मेंदे जर नहीं मेंदे अस तेरी बेटी का रिश्ता ना चौधरी नहीं अब्दुल मुतलब उनका पुत्र अब्दुल्ला नाल कर छड़े तू कबूल फरमाया हुजूर मैं गरीब थे ओ चौधरी मक्के दा हैं ओ मेरे बुए ते किवें आएगा रिश्ता लैण वास्ते फरमाया जे मैं आ ही गया ते फिर ओ भी आ जाएगा जे मैं आ गया ते ओ भी आ जाएगा जनाब हजरत बाप फरमाते ने सवेर हुई दरवाजा खड़किया मैं दरवाजा खोलिया वेख्या तो चौधरी साहब बूहे च खलोते चौधरी साहब दरवाजे च खलोते तो मैं आख्या हुजूर किवें आए हो चौधरी जी खैर हो इंशाल्लाह गरीबां दे बूहे ते तो जो गरीब दे बूहे ते चौधरी आ जाए या पिंड का नंबरदार आ जाए ना तो उस गरीब वास्ते भी चौधरी का चन्न ही होंदा कि मेरे बूहे ते गरीब दे बूहे ते मैं जमींदार आ गया चौधरी आ गया नंबरदार आ गया तो फरमाया आओ अंदर लंघ आओ बिठाया बिठाद ना तो गल्लां शुरू हो गई जी हुण गल्लां की हो रही ने तो जनाब अब्दुल मुतलब ने फरमाया जी बुजुर्गो जी इजाजत हो गल करा जी इजाजत हो तो मैं गल करा तो हजरत बाप ने फरमाया तो कर करदा क्यों नहीं हो फरमाया जी मैं आया तो हाँ जी तो और थोड़ी बच्ची का रिश्ता लैन वास्ते आया जेकर जी दे छो तो आपने फरमाया मैं कदों इनकार किया लै जा रिश्ता लै जा अगे लबां च बात सी आपने फरमाया मैं कदों इनकार कर दा तो तेरी बच्ची है लै जा हजरत अब्दुल मुतलब फरमान लगे नहीं इंज नहीं करी दा वाह धियां धियां होंदियां ने ते मां मां नाल भी मशवरा कर बच्ची नाल भी सलाह कर तू इत्थे बह के यहां कर छड्डी फरमाया गल सुन मैं सोच समझ भी लिया जिन्हें तेनू घल्या ना राती मेरे कोल भी हो के गया मैनू दस के तू कोई आपे आया तू आपे नहीं आया जेड़ा तेन भेजण वाला राती मेरे कोल भी आया है राती मैनू भी आके दीदार भी करा गई नाले पैगाम भी सुना गई जरा उच्चा कर सुभान अल्लाह दीदार भी करा गया माशाल्लाह जरा उच्चा कर सुभान अल्लाह फरमाया दीदार भी करा गया है नाले जियारत भी करा गया है पैगाम भी दे गया है हम जनाब हजरत अब्दुल्ला रतू थक तो नहीं गए
नहीं मैंने लगता तुसी थक गए हो जे तुसी आज मैंने वेख के ही थके बैठे हो कि आज मौलवी करू की है साडे नाल अब मेरी भी कोई मजबूरी है क्योंकि मुसलसल दो दो तीन तीन जगह की हाजिरी फिर ये मुहब्बत ने जे अगर इन्होंने ठुकराई है तो फिर नाराज भी हो जाते हैं की करिए फिर नाराज भी नहीं कर सकते तो फिर अपनी कुर्बानी पेश कर रहे हैं अल्लाह अकबर जरा उच्चा कर सुभान अल्लाह जनाब हजरत अब्दुल्ला फरमाते ने जब मेरा आका दो गया जनाबी आमना सलाम अल्लाह अलैहा फरमादिया ने जदों सोना मेरे बतन अंदर आया मुंतकिल होया नबी दा नूर नबी दा नूर आया ते फरमाया मैं वेखिया कि मशरक दे जाल वर मगरब वल मगरब दे जाल वर मशरक वल एक दूजे नूं मुबारकां भी दे रहे ने नाले जफियां भी वार अल्लाहु अकबर क्यों लाया वे जेड़ा नूरी खुदा लाया वे फरमाया जब मेरे बदन अंदर आया मैं मशरक दे जानवर मगरब वाल मगरब दे जानवर मशरक वाल ते फिर मैनू कहना पिया देव मुबारक बाद जी मेरा सोना आया आया देव मुबारक बाद जी मेरा सोना आया देव मुबारक आज मेरा सोना आया मैं उजड़ी हुई आबाद आज मेरा सोना आया मैं उजड़ी हुई आबाद आज मेरा और अकीदे आला बोले मैं उजड़ी हुई आबाद आज मेरा सोना आया जनाबे अपना फरमानिया ने मैं वेखिया किए हुरा आ गया मेरे सच्चे भी हुरा मेरे खब्बे भी हुरा खुशबू नाल मुअत्तर कर रही है मैं पूछिया नहीं थानू की होया थानू की होया कहन लगी है बस कर आमला तू कोई आम नहीं रह गई आम नहीं रह गई तू मोहम्मद दी मां बन माशाल्लाह सुभान अल्लाह दी मां बनन वाली है नबी दी मां बनन वाली है तू कोई आम नहीं अल्लाह अकबर जनाब आमना फरमा दिया ने पहला महीना होया ए तुसी मिलाद पे सुन दे हो है की पे सुन दे हो मिलाद फिर ये ना आखना बजर मौलवी की सुना गया सा हां फरमाया जदों पहला महीना आया रात ख्वाब विच वेख्या मैनु ज़ियारत हो गई जनाब आदम अली सलाम आए कौन है जनाब आदम अली सलाम जनाब हजरत अबूल बशर नबियां दा बाप नहीं बल्कि पूरे इंसाना दा बाप फरमाया नी आमना तेन मुबारक देन आया फरमाया बुजुर्ग तुसी कौन हो तुसी कौन मैं ते जानदी नहीं पहचानदी नहीं फरमाया आमना मेरा नाम मेरा नाम आदम है मैं इंसाना दा बापा मैं पहला ओ आदम अल्लाह ने बनाया बना के कुल रूह मिन अमरी रब्बी अपने अमर दे नाल रूह दाखिल कीती मैं ओ आदम अल्लाह अकबर फरमाया फिर किवें आयो मुबारक देन आया मुबारक देन आया नी आमना बड़िया नसीबा वाली है नी आमना बड़िया मुकद्दरा वाली है नी आमना बड़िया नसीबा वाली है फरमाया कीड़े नसीब ने फरमाया तेरे बतन अंदर मुहम्मद ओ नबी है जेड़ा नबियां दा भी इमाम अंदर ओ नबी है जेड़ा नबियां दा भी इमाम है जनाब आपना फरमादिया ने एक एक मैं ख्वाब विच देखे मैं ज़ियारत करती रही
ਹੁਣ ਇਹ ਤਾਂ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਕੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਤਰਜਮਾਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਨਾ ਕਿ ਨਬੀ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਬੀ ਸਲਾਮਤ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਨਬੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ। ਮੇਰਾ ਐਲਾਨ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਮਰ ਗਿਆ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਨਬੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ। ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ? ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਲਾਹਦ ਅੰਦਰ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਰੋਜ਼ੇ ਅੰਦਰ ਹੋਵੇ, ਐਂ ਚਾਹੇ ਮਾਂ ਦੇ ਬਤਨ ਅੰਦਰ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਆਲਮੇ ਅਰਵਾਹ ਅੰਦਰ ਹੋਵੇ, ਨਬੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਜੇ ਨਬੀ ਮਰ ਜਾਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬੱਚਿਆ ਕੀ ਹੈ? ਚਲੋ ਤੇਰੇ ਅਕੀਦੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੀ ਸਮਝ ਲਈਏ, ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ ਕੇ ਨਬੀ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਆਦਮ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਏ? ਹੈਂ ਫਿਰ ਇਬਰਾਹਿਮ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਾਉਣ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਏ? ਹੈਂ ਤੇ ਜਨਾਬ ਆਮਨਾ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ 9 ਮਹੀਨੇ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਦੀਦ ਕਰਦੀ ਰਹੀ, ਮੈਂ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਦੀ ਰਹੀ, ਕਦੀ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨੀ ਆ, ਕਦੀ ਜਨਾਬ ਯੂਨਸ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨੀ ਆ, ਕਦੀ ਜਨਾਬ ਇਸਮਾਇਲ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨੀ ਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਰਤਾਂ ਕਰਦੀ ਰਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਮੈਨੂੰ ਦੀਦਾਰ ਕਰਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਕਦੀ ਜਮਾਲਾਤ ਕਦੀ ਕਮਾਲਾਤ। ਆ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਜਨਾਬ ਆਮਨਾ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਤੁਰ ਗਈ, ਖੂਹ ਤੂੰ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਗਈ, ਬੋਲੋ ਉੱਚਾ ਕਿ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਪਰਵਾਇਆ ਮੈਂ ਖੂਹ ਤੂੰ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਗਈ, ਵੇਖਿਆ ਪਾਣੀ ਬੜਾ ਨੀਵਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰੱਸਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਡੋਲ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪਰਵਾਇਆ ਪਾਣੀ ਬੜਾ ਨੀਵਾ, ਮੈਂ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਅਜੇ ਸੋਚਣੀ ਪਈ ਆ, ਪਾਣੀ ਉਬਲਦਾ ਉਬਲਦਾ ਕਿਨਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਪਾਣੀ ਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਖਾਦਮ ਆ ਗਿਆ, ਲੈ ਲੈ ਪਾਣੀ ਦੀ ਲੋੜ ਲੈ ਲੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪਾਣੀਆ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ? ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਨਾ, ਹੋਰ ਜਾਣਨਾ ਖੇਲੋ ਤੂੰ ਕੋਈ ਆਮ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਤੂੰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੋਵਾਂ ਜਹਾਨਾਂ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਉਹ ਕੋਈ ਆਮ ਉਹ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਨਬੀ ਏ, ਉਮਤਾਂ ਦਾ ਵੀ ਨਬੀ ਏ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨਬੀ ਆਏ ਨੇ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਾਇਰਾ ਅਤਾ ਕੀਤਾ। ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਬੀਲੇ ਦਾ ਨਬੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਬਸਤੀ ਦਾ ਨਬੀ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਨਬੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਸਲਤਨਤ ਦਾ ਨਬੀ, ਪਰ ਤੇਰਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਉਹ ਨਬੀ ਹੈ, ਮਸ਼ਰਕ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਗਰਬ ਤੱਕ, ਸ਼ਮਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਨੂਬ ਤੱਕ, ਇੰਜ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਤਹਤ ਸਰਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਿਦਰਤੁਲ ਮੁੰਤਹਾ ਤੱਕ, ਤਹਤ ਸਰਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਿਦਰਤੁਲ ਮੁੰਤਹਾ ਤੱਕ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਡੰਕਾ ਵੱਜਦਾ ਪਿਆ, ਮੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਡੰਕਾ ਵੱਜਦਾ ਪਿਆ। ਔਰ ਇਲਾਨ ਕੀਤਾ ਮਹਬੂਬਾ, ਲੌਲਾ ਕਲਮਾ ਖਲਕਤੁ ਦੁਨੀਆ, ਮਹਬੂਬਾ ਜੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤਖਲੀਕ ਨਾ ਕਰਦਾ ਤੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਵੀ ਨਾ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਵੀ ਨਾ ਬਣਾਉਂਦਾ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਫਰਮਾਇਆ ਲੌਲਾ ਕਲਮਾ ਖਲਕਤੁ ਸ਼ਮਸ ਵਲ ਕਮਰ, ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਬੂਬਾ ਜੇ ਤੇਰੀ ਤਖਲੀਕ ਨਾ ਕਰਦਾ ਨਾ ਸ਼ਮਸ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਮਰ ਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਸ਼ਮਸ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਕਮਰ ਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਤੀਸਰੀ ਬਾਤ ਫਰਮਾਇਆ ਲੌਲਾ ਕਲਮਾ ਅਜ਼ਹਰਤੁ ਰਬੂਬੀਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਬੂਬਾ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਰੱਬ ਹੋਣਾ ਵੀ ਜ਼ਾਹਿਰ ਨਾ ਕਰਦਾ। ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਚਾਦਰਾਂ ਚੋਂ ਹੱਥ ਕੱਢੋ, ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਮੈਂ ਵੇਖ ਲੈਣਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾਏ ਤਹਿਕੀਕ, ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ, ਜਿਸ ਬਾਤ ਵਿੱਚ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਸੁਣੇ ਦੀ
उस बात दे पल्ले की है जिस रात च जिक्र हजूर दा नहीं, उस रात दे पल्ले की है सरकार दे हाकिम खैर बिना किसे जार दे पल्ले की है कायनात च अली जे ना होवे कायनात दे पल्ले की है नाराए हैदरी नाराए हैदरी जश्ने इस मिलादुल नबी सना खान मुस्तफा उलमाए हक अहले सुन्नत माशाल्लाह जी माशाल्लाह अल्लाह सलामत रखे। मैं तो जिस टाइम आया था तुरदा फिर वेखे हूं तो बह जाओ मेहरबानी माशाल्लाह टोरा फेरा भी आता लेकिन बहन भी आता जरा उच्चा खुश सुभान अल्लाह। जनाब आमना फरमादिया ने मैं पानी लिया गल याद रखे मिला दी पढ़ांगा मैं पानी लिया पानी लैके तुर पई मैं जे अगर पत्थर ते पैर रखिया ते पत्थर मोह मो गया मैं जे अगर किसी दरख्त को लंघिया ते दरख्त मैनू झुक झुक के सलामिया देने ने अल्लाह अकबर मैनू हूरा भी आके मुबारक देंदिया ने मैनू जिन भी आके मुबारक देने ने अल्लाह अकबर जना भी आमना फरमादिया ने ओ चन चढ़िया जिस चन दी सारिया चंगा नू इंतजार है जिस चन की बड़ी इंतजार है वह चन केड़ा है जिनू रबी उल अव्वल का चन कहते इस चन में एक चन चढ़िया जिनू मदीने वाला चन कहते अल्लाह अकबर फरमाया मैं ना रात बारह दी आई रात बारह दी आई मैं ना कल्ली शंकर खोल भी कोई ना ते नबी दे दादा जान फरमांदे ने मैं ना जा के सो गया मेरी अख लग गई ते ख्वाब च वेख्या कि मेरी गोद अंदर बच्चा ते मैं उन्हें चुके होया ते कदी सीने ना लाउना कदी उहदा बोसा लैना ते रात बारह दी ते हजूर दे आण दा वेला भी है ते जनाब फरमांदे ने मैं ख्वाब च वेख्या ते ख्वाब च वेख के ना मेरी अख खुल गई अख खुल गई क्यों ना खुल दी नबी दे दादा सा फरमाया मेरी अख खुली मैं ना दिल च ख्याल कीता इंशाल्लाह खैर ही होवे ख्वाब भी इंज दा आया ते जनाब अब्दुल्ला भी टुर गया ते अब्दुल्ला दी निशानी भी आने वाली इंशाल्लाह खैर होवे जिहड़े बच्चे दा मैं ख्वाब वेख्या ना इंशाल्लाह खैर ही होवे जनाब अब्दुल्ला फरमांदे ने मैं उठिया ते आ के दस्तक दित्ती मैं पुछिया नी ती आमना कैसा बाप है फरमाया नीति आमना खैर तैर फरमाया अब्बा खैर अब्बा खैर आज दी नो सौरे नु बाप आंदी नहीं आंदी परेड़े होके बो तू मेरा की लगदा है ते सौरे भी कदी ती नहीं समझी ओने भी जदों भी रखी है साउते ही सुई रखी जड़ी अपने मां प्यो छड़ के आ जांदी है ना बेचारी है वेखो साडी मेरी मैं आप बेटियां दा बाप हां जी मेरे नूं अल्लाह दो बेटियां अता कीतियां दर्द हर बंदे नूं है ना है औलाद प्यारी किन्नू नहीं है अगर ना उंदे कोल पुछ जिहड़ी उंदी सस है कि तेरी बेटी जिथे गई है ब्याह के उहनू उत्थे कंडा भी लगे ते तेरे कोल इत्थे बर्दाश्त नहीं हुंदा है ते इह दस उह भी ते किसे दी धी है ना जिहड़ी तेरे कोल आ गई अपना मां प्यो छड्ड के है सौरे नूं भी सस नूं भी चाहीदा है कि इहनां नूं अपनी धी समझे नूं ही ना रखे कि सिर्फ नूं ही है मेरी अपनी धी समझ के रख जे तू बेटी समझेगा ते फिर ओ तेनू अपना बाप समझेगी जे उन्होंने अच्छा इखलाक मिलेगा ते फिर ओ करेगी बहरहाल बात फिर लंबी हो जाएगी ए भी जरूरी सी बात जेड़ी मैं कर गुजरे अल्लाह ताला अमल करने दी तौफीक अता फरमाए हैं अल्लाह साडे घर अंदर मोहब्बत पैदा फरमाए
ऐ साड़ियां बच्चियां नूं मुहब्बत दे नाल अपने बाबियां बुजुर्गां दी इज्जत करने दी तौफीक अता फरमाए। फरमाया अब्बा खैर है, फरमाया फिर ठीक थी, मैं जाके तवाफ काबा कर लवा। उच्चा कु सुभान अल्लाह, मैं तवाफ काबा कर लवा। जनाबे आप गए तवाफ करन लग पए। अल्लाह फरमाया हुण बैतुल्लाह दा तवाफ करन वाला दादा है, ते जाओ जरा तुसी जाके मुहम्मद दी मां दा तवाफ भी करो, ते यार दे आण दा इंतजाम भी कर लो। अल्लाहु अकबर। कारी आशिक साहब जनाबे आमला फरमानिया ने, मैं कलिया सुबह तहज्जुद दा वेला हो गया, साधक दा वेला हो गया, बुत शरीफ लाए सवेरे सवेरे, बुत शरीफ लाए सवेरे सवेरे, गले मिल रहे थे उजाले अंधेरे, गले मिल रहे थे। सदके जावां तुदा साडी सुभान अल्लाह तू। हां मैं हुण बार बार तुहानूं कोई नहीं आखणा। अल्लाहु अकबर। फरमाया जदों सोने बयान दा वेला हो गया, मैं कल्लिया मैं सोची पै गई, अल्लाह मेरे कोल औरत भी कोई नहीं, मेरे कोल औरत भी कोई नहीं, मेरे कोल खिदमतकार भी कोई नहीं। अल्लाहु अकबर। फरमा दिया ने मेरे रोशन सदाल जूते औरतें आईया, बड़ा लंबा दराज कद वाली आए औरतें ने। मैं पूछिया ली बीबी ओ तुसी कौन हो, मैं पूछिया बीबी ओ तुसी कौन हो, बोल के कह लगी मेरा नाम हव्वा है, मरियम ईसा अली सलाम दी मां है। पता लगा एक सारे इंसाना दी मां, एक इब्राहिम दी जौजा, एक इस्माइल दी मां, ईसा जनाबे ईसा अली सलाम दी मां। पता लगा अल्लाह फरमाया मेरा नबी भी पाक है, फिर दाइयां भी पाक ही होनियां, फिर दाइयां भी पाक ही होनियां चाहिए। अल्लाहु अकबर। सरकार दुनिया ते तशरीफ लेके आए, सरकार दुनिया ते तशरीफ लेके आए, तो सरकार दा आना भी मौजज़ा। अगर इजाजत होवे तो एक बात करन लगा, ये कोई अज दे आशिक नहीं, कारी आशिक साहब ये कोई अज दे आशिक नहीं, सरकार जदों आए सन उदों दे आशिक ने, जदों हुजूर आए प्यार पासे होया चन्न, कारी जासर सुल्तानी साहब हर पासे की होया चान चान हो गई, हर पासे रोशनी रोशनी हो गई, हर पासे रोशनी फैल गई। ते कौन अपने बुत गद्दे च बह के ना अपने बुत नूं वाजां पे मारदा है, अपने बुत गद्दे च बैठा है ते हाथ बन के अपने बुत नूं वाजां पे मारदा है। इन्नी देर तक तेरे ते मेरे यार दा नूर गुजरिया ना, बुत जमीन ते डिगा, बुत जमीन ते डिगा, मैं कह लगा कदी ना बोलन वाले, अज बोल पे, अज बोल पे, बुत कह लगा मैं की कराया, वेख ते सही आ गया बुलान वाला, सारे बनवा जरा सरकार दी बारगाह विच सारे अदब नाल बनवा, हो सकदा है किसी दे बद्दे हाथ सरकार नूं पसंद आ जाए तो सारे दा बेड़ा पार हो जाए। इहदे हाथ जोड़ ले सोने आ, आ गया मैं बड़ा गरीब आ, सोने आ मेरी बच्ची आ पाए, चल नहीं सकदी टुर नहीं सकदी, सोने आ गया ते फेरा पा जा, रहमत दा फेरा पा जा। अमर कहंदा जदों मैं उत्तों थल्ले आया, मैं वेखिया मेरी बच्ची ठीक है वालो,
खैरी मेरी टुरदी फिरदी मैनू नजर आई, मैं बच्ची को पूछया थीए तेनू की तू किवें ठीक हो गई है? ती कह लगी अब्बा की पूछना है, तबीबां दा भी तबीब है, मेरे को वल ही नहीं आता थले करा खेड़ी वाह दुआ करो आला हजरत अजीम उल बरकत शाह इमाम अहमद रज़ा खान बरेली फरमाते ने नारियों का दार था दिल जल रहा था नूर का ए नारियों का दार था दिल जल रहा था नूर का नारियों का दार था दिल जल रहा था नूर का तुझको देखा हो गया ठंडा चले जानूर का अल्लाह अकबर अमर कहता मैं नियत कर ले के सोने ने मिलन जाना ही जाना है मैं यार नु मिलन वास्ते जाना ते धी कोल पुछन लगा धीए जिहड़ी रहमत तल्ले लाल मैं थोड़े कोल आए ने तुहानू कोई पता निशाने नहीं दस गए ने फरमाया अब्बा जी मैनू ते कोई नहीं पता फिर जाना भी है यार नु मिलन वास्ते ते हुण की करां धी ने फरमाया अब्बा थानू किवें पता लग गया मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किथे आए ने अमर वापस गया जाके बुत नूं चुकिया चुके कह लगा कदी ना बोलन वाले अज बोलिया ते दस ए नूर वाला किथे आया है तुसी हुण बोलो ना बोलो पर बुत बोलन लगा जी ए बुत बोल पिया अज तो बंदा ना बोले तो ना ही बोले बंदे दी अपनी मजा एक दिन ना जनाब जिंद ना अबू अबू जाल उन्हें पित्तल दा बड़ा सोहना बुत बनवाया की कीता पित्तल दा बड़ा सोहना बुत बना के ना मोढ़े ते रख के हुण मक्के दे बाजार टुरिया वे किसी ने पूछा क्यों ये क्यों पित्तल का बुत बनवाई फिर मैं कहना जेड़े आ बुत नहीं ना जो भी मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाते हैं तो बोल पेंदे आ मैं स्पेशल बुत बनवाया है इनू मुहम्मद बुलावे तो फिर मैं मन्ना तो सामने सरकार आ गई सामने सरकार आ गए तो आपने फरमाया अबू जाल की कहना पे जेने अज बुत बनवाया जी तो सारे बोल पेंदे ने जी अज इन बुलाओ तो मन्ना सरकार फरमाया बदबख्ता राखा जरा सामने मेरे वेख आ के बोलदा के नहीं बोलदा मैं वेखा के बोलदा के नहीं बोलदा अबू जाल ने रखिया बुत सरकार ने जो इंज नैन चुक के ना बुत वल कीते ने ते बुत भी बेताशा बोल पे सुनया मैं ते अगे ही तेरा मुरीद बाप का ना अब्दुल्ला है दादे का ना अब्दुल मुत्तलिब मुहम्मद अमर कहना मैं तैयारी कर ली तैयारी करके डर पिया जो ये नबी का पहला आशक तुरिया तुरिया भी जा रहा है रोंदा भी जा रहा है अपने आप नाल गल्ला भी करता जा रहा है सुनिया बड़ी रहमत की बड़ी मेहरबानी की कहना की जा रहा है तेरी दुखड़े वेले आया सोने
जिंदगी दे सामुख चले आए तू कदो फेरा पाना सोनिया। आमर सफर करदा करदा मक्के पहुंचे, मक्के पहुंचे, मक्के पहुंचे तो जनाब अब्दुल मुतलब तवाफ काबा पे कर दे। वेखो जे नबी आवे तो दादा तवाफ काबा अकीदा ले लो, नबी आवे तो तवाफ काबा। आज मौलवी थक दे नहीं माजल्ला गल्ला कर दे कर दे कि नबी दा दादा मुशरिक, नौज बिल्ला नबी दी मां माजल्ला ईमानदार नहीं सी, नबी दा बाप माजल्ला ईमानदार नहीं सी। बदबख्त तेन अपने मापिया दा तो पता कोई नहीं, मुस्तफा दे मापिया दे पिछे पै गए, अपने मां प्यो दी तेन होश कोई नहीं, मुस्तफा दे मां प्यो दे तक सरकार दा मां बाप कौन है। किताबां दे अंदर आंदा है शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखे कि सरकार जदों मेराज ते जान लगे तो सब तो पहले मां और बाप दी कब्र अनवर ते गए ते अल्लाह ने फरमाया महबूबा मिल, महबूबा मिल, ते कब्र चो बाहर निकल के मिले। कबर चो सुन लो हवाला दे के जा रहे, कबर चो बाहर निकल के मिले ते सरकार ने अपना कलमा भी पढ़ाया। की किता अपनी मां नू और अपने बाप नू की पढ़ाया, कलमा भी पढ़ाया। आता के नबूवत दा ऐलान करन तो पहले मां भी फौत हो गई, बाप भी दुनिया तो चला गया, फिर भी जाके नबूवत दा साईं नबूवत दा ताजदार मां नू भी कलमा पढ़ाउंदा है पिया, बाप नू भी कलमा पढ़ाउंदा है। चलो साबित हो गया आज की गल है। सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने आप जाया कर दिया सन कब्र ते रोज सरकार दे रोजे ते, जद हजरत उमर फारूक आए ते आपने फिर पर्दा करना शुरू कर दिया। हाँ जी ये सरकार दा फरमान है कब्र ते जाओ, लेकिन औरतों दा हुक्म नहीं है, औरतों नूं ही हुक्म नहीं। जे औरत जावे भी ते पर्दे दी हालत जावे, पर्दे तो इलावा औरत कब्रिस्तान ना जावे। इस तुमरा सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला दी रवायत साबित है कि आप पहले पहले सैयद मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा रोजा सी हुजरे अंदर, फिर सैयदना सिद्दीक अकबर आ गए। एक खावंद है एक बाप है, तैनु गल नहीं चंगी लगदी तू टिकबार वग जा। हां सैयदना ए कौन है जिंदा नाम माशाल्लाह, ये कौन है जिहड़ी मोमना दी मां है, ये कौन है जिहड़ी मोमना दी मां है। ते जिहड़ा मां दा फरमा बरदार नहीं ना हुंदा उहदा इस दुनिया ते भी कोई हिस्सा नहीं, अगा भी कोई हिस्सा नहीं। अल्लाह फरमाया अन नबीजु औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम अज़वाजुहुम उम्मात, फरमाया ए जिहड़ियां मेरियां बीवियां ने मोमना दी मांवां ने, मोमना दी की ने मावां ने, मां दा अदब कीता करो। है जिहड़ा अपनी जिहड़ा रसूल दी बीवी दा एहतराम ना करे उन्हें अपनी मां दा की एहतराम करना है। जो मुस्तफा दी बीवी दा या ना करे, मेरे आका अली सलात व सलाम ने फरमाया सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला जब रोबे रसूल अंदर मदफन होए आप जांदियां रहियां, ते जब हजरत उमर फारूक ने इजाजत मंगी के सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हु दे कोलों के जाओ के पूछो कि मेनू इजाजत है कि मेरे मरण तो बाद मेनू मत जाके रोजे रसूल अंदर दफन की जगह मिल जाए। तो आपने फरमाया उमर थोड़ा मेरे ते एक एहसान है, उस एहसान का बदला मैं ऐशा कभी भी उतार नहीं सकती, उस एहसान के बदले मैं ऐशा इजाजत दिनी आ तुसी आ जाओ थोड़े वास्ते जगह। उलमा तशरीफ फरमाने जदो कोई नहीं सी बोलिया उदो उमर बोलिया, जदो कोई नहीं सी बोलिया उदन उमर बोलिया, तो जदो उमर बोलिया सी उदो रब भी बोल पिया, रब कोल भी फिर चुप ना रहा। मेरी तबीयत सही होंगी तो मैं फिर अगर चलता। जरा सुनो अल्लाह अकबर जनाब आमना फरमा दिया ने जदो सोना मेरे बदल अंदर आया हर पासे चानन ही चानन हो गया, अमर भी आ गया, आके जनाबे अब्दुल मुतलब नु कहन लगा बुजुर्गो थाडा नाम की है,
फरमाया मेरा नाम है अब्दुल मुत्तलिब है। फरमाया थाने पुत्र दा नाम की है तेरा ओदा नाम है अब्दुल्ला है। तेरे अल्लाह ने थानू जेड़ा बेटा अता कीता है पोतरा अता कीता फरमाया ओदा नाम मुहम्मद है। फरमाया ओदी दीद करण आया नाल ईद करण आया ओदी ज़ियारत करण आया ऐ मैं यमन चु टुर के आया जल्दी जल्दी दीद करा दियो। अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया आ जा तेरे कुछ खवावा पिवावा तेरी खातिर तवाजो करा मेरी सरकार चुके लाए बख्ता वाले हाथ ने जेरे जिन्हें हाथों से नबूवत खेड़ी है। इधर वेख ले अब्दुल मुत्तलिब दे हाथ उधर वेख ले जनाब अबू तालिब दे हाथ ये खेड़े के सीना अबू तालिब दा होए खेड़े नबूवत खेड़दी नबूवत सीना जनाबे हजरत अबू तालिब दा ऐ दरवेश सीना नबूवत दा ऐ खेड़दी वलायत सीना मुस्तफा दे ते खेड़दा अली इधर सीना अबू तालिब दा अली दे बाप दा ते खेड़दी नबूवत ओ जिन्ना दे सीनियां ते चढ़ के ईमान खेड़े चढ़ के ईमान खेड़े ते फिर उन्ना दे ईमान ऐ तू शक करे जिन्ना दे सीनियां ते चढ़ के ईमान बवे ते खेड़े ते पले ते जिन्ना नाल ईमान बह के खावे जनाबे अबू तालिब रजी अल्लाह तआला चलो ज़िमनन बात आ गई जनाबे अबू तालिब कौन है जरा अली दा बाप है जो कौन है किन्हां दे ढेडे च वट भी पैंदे होणे इस गल तों हां ते मैं इंशाअल्लाह तआला अर्ज कर रहा हां वीडियो रिकॉर्डिंग भी हो रही है बेशक जिन्ना दिल करे पूछ लेवे 146 भुखड़ी जोक चनियोट तहसील जिला चनियोट पता है मेरा हां पैंदन ते पैण पे जनाबे हजरत अबू तालिब उतनी देर तक खाना नहीं सिखांदे जितनी देर तक मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिनाल खांदे और रात नु आप नु नींद नहीं सी आंदी जितनी देर तक मोहम्मद नु सीने ते लिटा नहीं सी लंदे। सो हुन उस अबू तालिब दे बारे विच भी अज बंदे शक करदे ओने दे ईमान विच माज़ अल्लाह शक करदे ओए बेईमाना तेरे ईमान विच ते शक हो सकदा है जेड़ा नबूवत दी हिफाजत करण वाला है ओदे ईमान विच कभी भी शक नहीं हो सकदा। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर जनाब आमर कहन लगा मैनू ज़ियारत करा दियो ज़ियारत करवा दियो हम ज़ियारत करण वास्ते जनाबे अबू जनाबे हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने चौके ले आंदा जद चौके सामने ले आंदा आपने रुखे मुस्तफा तू पर्दा हटाया सरकार ने अख खोली अख देखी यार वाल अख खोली अख देख के इंज आशिक ने वेख्या महबूब वाल महबूब ने वेख्या अपने आशिक वाल ताजदार गोलड़ा हुजूर पीर सैयद मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह भी बोल उठे आपकी फरमांदे ने इस सूरत नो मैं जाना खाए जाना ले के जाने जहाना खा साची आखा तेरा बुद्धि मशाला था जिस शाल चुशाल कब बनिया जब ज़ियारत की थी ज़ियारत करके ना फरमाया जब बुजुर्ग को इजाजत होवे तो मैं सरकार दे कदमा नु चूम लवां फरमाया तो चूम ले सरकार दे कदम मुबारक तो कपड़ा हटाया ते उत्ते लब रखे चुम के फरमाया या अल्लाह हुण इन्हां कदमां तों मैं सिर चुकना नहीं चाहता मैं इत्थे ही मर जावां मैं इत्थे मरना चाहना इत्थों मैं कदम चुकना नहीं चाहता मैं पिछे हटना नहीं चाहता। अल्लाह फरमाया इजराइल जी रब्बे जरे फरमाया जा महबूब दे कदमां दे विच आशिक मौत पिया मंगदे हुण जा मेरे कोल इनकार नहीं होंदा जिहड़ा मुस्तफा दे ਆਤ ਕੋ ਮੰਗਦਾ ਦੇ ਦੇ ਤੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਵੀਂ ਮੈਂ ਵੀ ਤੇਰਾ ਆਸ਼ਿਕਾ
मैं भी तेरा आशा तेरा कदम चुजा रहा भूल ना जाए कयामत का दिन होएगा अपने झंडे का साया नसीब कर छड़ी ए केड़ा नबी है किवें भूल जाए उलमा फरमांदे ने जब मां दी पगोदी विच आया जनाब आमना फरमांदियां ने मैं मुस्तफा दे लब हिलदे वेखे हरकत करदे वेखे मैं कन लाया मैनू महसूस होया वादारी रब्बी हबली दर्दे रसूल में रोना नसीब हो जाए जब हमें मौत आए तो मदीना करीब हो जाए आमीन वाखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन मद्दबाना गुजारिश करांगा कि हकीकतन जी अगर मेरे विच तौफीक ए ताकत होंदी तो मैं जरूर अर्ज कर दिंदा जरा उच्चा को सुभान अल्लाह सुल्तान पाक तक शेर सुन लो राजी हो जाए मेरी सरकार फरमाने ने ए तन मेरा आया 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 चश आया आया मुस्तफा जाने रहमत लाखों